তো বেশি লাগে না ভাইয়া। আমি তো আইছি মনে করেন আমার তো বেশি গ্যাস গ্যাস একটু বেশি, আমি তো 1 লাখ 20,000 দিয়ে দিছি না, যে আমার लकड़ी का ब्रिज बनाया हुआ है यहाँ पर। वाव, इस तरफ देख सकते हैं बिल्कुल सील टाइप का प्लेस है यहाँ पर। और मेरा ये बिल्कुल सामने मेट्रो स्टेशन है। पोर्ट लुइस से मेट्रो में जाने के लिए यहाँ आना पड़ता है।
सो मेट्रो में जाने के लिए यहाँ से जा सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा मेट्रो स्टेशन से दूर रहता हूँ, इसलिए मुझे बस लेना होगा और मेरा बस मिलता है वहाँ से। अभी मैं यहाँ से ऊपर जाके वहाँ जाता हूँ और वहाँ से बस लेके मैं जाऊँगा। लामारी बांकवा जाने के लिए यहाँ से लगता है और यूपी जाने के लिए आगे से लगता है, और लामारी जाने के लिए यहाँ वेट करना पड़ता है, लेकिन बस नहीं आया हुआ है अभी तक। सो लेट्स सी, वेट करता हूँ मैं, पता नहीं बस कितनी बजे आएगा। Metro Express Limited, Portless Victoria to Bakwa Center. ₹50. Prochaine station, Phoenix. Phoenix. Palmerston.
ये है बकवा का मेट्रो स्टेशन। मेट्रो आने के बाद बकवा का बिल्कुल ही चेंज है, पहले से बिल्कुल अलग दिखता है। पहले यहाँ से एक रोड था, अभी मेट्रो है। और ये यहाँ आगे देखते हैं, ये बकवा का मार्केट बाज़ार। यहाँ पीछे बनाया हुआ है एक नया पार्किंग, ये मार्केट के पार्किंग है। और एक पीछे भी ये यहाँ जो दिख रहा है इसके पीछे भी पार्किंग है। सो ये है बकवा का मार्केट। यहाँ पर जैसे सब्जी, फ्रूट्स सब कुछ मिलता है, लेकिन आज संडे है इसीलिए बंद है। आई थिंक यहाँ का मार्केट ट्यूसडे और फ्राइडे होगा शायद। मार्केट होने के दिन में बहुत ज़्यादा क्राउड होता है यहाँ पर, लेकिन आज बिल्कुल शांत है। अभी 2:30 हो गया।